खेलते छात्र सोते टीचर। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ललितपुर की। ललितपुर के एक स्कूल की जिसका वीडियो आजकल सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जहां स्कूल टाइम में सोते हुए टीचर का वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें टीचर बच्चों का बैग सिरहाने रखकर सो रहे हैं और बच्चे बाहर खेल रहे हैं। शिक्षा का ये आलम ललितपुर जनपद के बिरधा ब्लॉक अंतर्गत ग्राम अनोरा का है। वहीं बीएसए का इस मामले में कहना है कि इसकी जांच कराई जाएगी, फिर कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।